तो स्वागत है फिर से मेरे एक न्यू ब्लॉग में। तो अभी सुबह के 8 बज रहे हैं और अभी हम आए हैं खेत में। हम क्या लेने आए हैं अभी तुमको बताते हैं। तो खेत में अभी हम जुताई करने आए हैं। सकते हो ये हमारा खेत है, वहाँ से लगा कर यहाँ तक ये पूरा हमारा खेत है और राहुल उधर जुताई कर रहे हैं, आप देख सकते हो। तो जो भी मेरे चैनल पर नहीं आए वो प्लीज़ यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और मैं डेली तो ब्लॉग नहीं अपलोड करता हूँ, लेकिन एक हफ्ते 2 हफ्ते में मेरा ब्लॉग आते रहेंगे। तो और भी हमारे खेत जुताई करने का है और खेत ये है और उधर हमारे घर की तरफ भी है खेत जुताई करने का। तो अभी थोड़ा बहुत चला है जुताई करने का और आप देख सकते हो और फिर हम आ जाएंगे उस खेत में। वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मेरा वीडियो ये अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।